आज की वीडियो उन लोगों के लिए होने वाली है जो लोग मटर स्टोर करके रखते हैं ये सोचकर कि पूरे साल चलेगी और वो बीच में ही ख़राब हो जाती है। तो एक बार आप ये वीडियो देख लीजिए। तो चलिए मैं बताती हूँ। सबसे पहले मैंने ये 7 किलो मटर ली थी और 7 किलो में से हमारे जितने भी मटर के दाने निकले हैं ये हमारे लगभग 5.25 किलो के आसपास इसमें दाने निकल गए थे। और हमने मोटे दाने वाली मटर ली थी जिसका साइज़ मटर का मोटा था, या ये कहिए थोड़ी हमारी पकी हुई मटर थी। तो उस तरीके की मैंने मटर लेकर आई थी और मुझे जो काफ़ी सस्ते मिल गई थी। मुझे ये 13 रुपये किलो पड़ी थी। इस समय जो है मटर का बहुत अच्छा सीजन है और काफ़ी सस्ती मिल रही है। और अब मैंने पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। तो मैंने एक बड़ा भगोना भर के पानी लिया है, उसमें 1 चम्मच नमक और 4 चम्मच हम चीनी डालेंगे। तो ये भी हमारी मटर को जो है ख़राब होने से बचाती है। नमक बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ हल्का सा इसकी लाइफ बढ़ाने के लिए मटर की जो है हमें इसमें नमक डालना है। और पानी में उबाल आ चुका है और थोड़ा थोड़ा करके हम मटर को डालते जाएंगे, एक साथ से नहीं डालेंगे, क्योंकि अगर उबाल लगातार आता रहेगा तो उसमें पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, हमारी गैस भी ज़्यादा नहीं फूकेगी और जो है मटर भी हमारी अच्छे से उबल जाएगी। और देखिए मटर सारी ऊपर आ चुकी है और इसमें हल्के हल्के से बबल्स आने लगे हैं, यानी इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। तो अब मैं इसको एक बार अच्छे से चला लूँगी और चलाने के बाद ढककर छोड़ दूंगी 5 मिनट के लिए। और 5 मिनट हो चुके हैं, उबाल बहुत अच्छे से आ गया है और इसमें जो झाग से हैं ये भी मैं एक साइड कर देती हूँ। और जो है इसको अच्छे से उबाल आ गया है तो एक बार हम चला लेंगे बहुत बढ़िया तरीके से इसको। और एक मैंने बड़े से बर्तन में जो है ठंडा पानी ले लिया है और कुछ मैंने इसमें बर्फ़ डाल दी है। और अब हम फटाफट से सारी मटर एक छलनी की सहायता से इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे, जिससे इसका जो कुकिंग प्रोसीजर है वो हमारा साथ के साथ ही बंद हो जाएगा। जितनी हमें गला कर लेनी थी उतनी हमारी गल चुके हैं देखिए। और सारा जो है ठंडे पानी की वजह से साथ साथ नीचे बैठ गई है। और एक बार इसको हल्के से हम इस तरीके से चला लेते हैं और अब एक कपड़े पर फैला देंगे और बस तब तक सुखाना है देखिए जब तक कि हमारे हाथ पे इसमें पानी ना लगे, यानी इसका पानी सूख जाए। अब इसको जो है हम इस तरीके से भर के रखेंगे जैसे मैंने रखी है। ये 200 ग्राम एक पैकेट में आती है। तो इससे भरने से क्या होगा कि आप जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी आप एक पैकेट उठाइए, यूज कीजिए और बाकी आपकी मटर में हवा नहीं लगेगी तो आपकी फैस बची रह जाएगी।